फ्रेंड्स, ये बेबी कल नाइट में हुआ है हमारे यहाँ और बेबी का वेट 3.5 kg है और नॉर्मल डिलीवरी ट्राई कर रहे थे बट नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पाई है, तो ये सी सेक्शन से हुआ है बेबी और मेल बेबी है ये। और देखिए बेबी फीड ले रहा है अच्छे से, इसे पहला डे फीडिंग करा रहे हैं हम। इससे हम फीड इसलिए कराते हैं क्योंकि इससे बेबी को एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने नहीं पड़ते। जैसे बॉटल में जब वो निप्पल चूसता है तो उसको एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने पड़ते हैं और इसमें ईजिली वो खुद ब खुद लेता है। देखिए बेबी कितने अच्छे से फीड ले रहा है। और बॉटल फीडिंग से इन्फेक्शन होने का भी बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं इन्फेक्शन होने के, क्योंकि जो बॉटल का निप्पल है उनमें बहुत बार बैक्टीरिया जम्स कलेक्ट हो जाते हैं, तो इसलिए हम बॉटल फीडिंग अवॉइड करते हैं। और कुछ पेरेंट्स जो होते हैं बॉटल में अच्छे से प्रॉपर उसमें जो उसकी छेद है वो ओपनिंग जो होती है अच्छे से नहीं करते, कुछ ज़्यादा बड़ा कर देते हैं और कुछ छोटा कर देते हैं, जिससे बच्चा क्या होता है, या तो बच्चा को फंदा लगने का डर रहता है क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है, और छोटा रह जाता है तो उसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा वेस्ट होती है। और इसकी इस पहला डे की सफाई करना भी बहुत इजी रहता है। ईज़िली इसको वॉश करके हम बॉईल कर देते हैं। ये देखिए, और बेबी कितना क्यूट भी है ये। इसका वैक्सीनेशन भी हो चुका है। सकिंग की आवाज़ भी आ रही है इसकी। ये देखिए बच्चे ने कितने अच्छे से फीड कर लिया है। अब सिस्टर इसको देखिए बर्प करा रही हैं। जब भी हम फीड कराते हैं बच्चे को बर्प अच्छे से कराना चाहिए, जो एक्स्ट्रा एयर गई होती है वो निकल जाती है, जिससे बेबी वॉमिटिंग वगैरह नहीं करता है। ये देखिए हम इसे बर्पिंग करा रहे हैं। ये देखिए आपको बर्पिंग की आवाज़ भी आई होगी वीडियो में। ये देखिए ठीक है फ्रेंड्स, फिर अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।